Many people ask me, can a believer die in COVID? कई लोग मुझसे ये सवाल पूछते हैं, क्या एक विश्वासी कोविड के साथ मर सकता है? A believer should not die in COVID. एक विश्वासी कोविड के साथ नहीं मरना चाहिए. And a believer should not die in any other way except the right time where God has designed for him. और destined for him to die. और केवल कोविड ही नहीं, कोई भी अन्य तरीके से कोई विश्वासी मरना नहीं चाहिए. जब तक वो परमेश्वर का समय ना हो, तब तक वो किसी और तरीके से नहीं मरना चाहिए. A believer cannot, should not die in accident. एक विश्वासी कोई दुर्घटना में उसकी जान नहीं जानी चाहिए. A believer should not die before his time. उसके समय से पहले उसे नहीं मरना चाहिए. He should not die in COVID. और कोविड में वो नहीं मरना चाहिए. Because the Bible has a protection upon every child of God. क्योंकि बाइबल में हर एक परमेश्वर के संतान के ऊपर एक सुरक्षा कवच है. Thousands of years before, our forefathers, they applied the blood of the lamb on the doorpost and they escaped death. हजारों सालों पहले हमारे पूर्वजों ने मेमने का लहू अपने दरवाजे पर लगा के मृत्यु से उन्होंने अपनी जान बचाई. Today when you accept Jesus Christ baptized in the name of the Father, Son and the Holy Spirit, you apply his own blood on your forehead, on your whole self. How will you die? और आज जब यीशु मसीह के ये बहुमूल्य लहू को हर एक विश्वासी अपने मत्थे पर लगाता है, अपने शरीर पर लगाता है, तो ऐसे यीशु के लहू के द्वारा जब आप ढके हुए हो, तो आप कैसे इससे मर सकते हो? Somewhere we should be wrong or our father should be wrong. कहीं तो या तो हम गलत है या पिता परमेश्वर गलत है. I conclude somewhere human beings are wrong. That is why they die in COVID. और मुझे ये लगता है कि इंसान की तरफ से ही गलती हो रही है और इसीलिए वो कोविड में मरते हैं. It is not just to put an accusation on anyone who has died in COVID. That is none of my business. But the truth is, I am talking about you who are alive and listening to me. You need not die in anything before your time. जो कोविड से मरे हैं उनको मैं दोषी नहीं ठहराता, मैं किसी पर भी दोषी नहीं ठहराता, लेकिन आप लोग जो जीवित है और मुझे देख रहे हैं, आप लोगों की जानकारी के लिए मैं बता रहा हूं कि आप कोविड से न मरे. Psalm 91:10 says, no evil shall befall you, nor shall any plague come near your dwelling. भय संहिता 91 उसका 10वां वचन यों कहता है, इसलिए कोई विपत्ति तुझ पर न पड़ेगी, न कोई दुख तेरे डेरे के निकट आएगा. What a truth it is. कितनी बड़ी सच्चाई है. What a truth it is. कितनी बड़ी सच्चाई है. It also, you know, if you read a little ahead, it says, 1,000 will die at one side, 10,000 will die at your right hand, and but nothing will come to near you. That's what it says. और इसके आगे ये लिखा है कि तेरे निकट हजार और तेरे दाहिने और 10,000, परंतु वह तेरे पास ना आएगा. It is not God's will that any man die beforehand. और ये परमेश्वर की इच्छा नहीं है कि कोई भी व्यक्ति अपने समय से पहले मर जाए. But if that person doesn't apply the blood of Jesus Christ upon him, there is no bharosa. Devil will kill him. लेकिन अगर वो व्यक्ति यीशु मसीह का लहू अपने ऊपर नहीं लगाता है, तो इस पे कोई गारंटी नहीं है, ये शैतान उसे निश्चित तौर पर मारेगा. But at the same time, you stand on the word of God so that you and your children will live. लेकिन इसके साथ ही साथ अगर आप परमेश्वर के वचन पर खड़े होते हो, तो आप और आपके संतान ये जीवित रहेंगे. The biggest attitude we can have so that COVID can kill us is fear. और सबसे बड़ा गुण जो आप में होना चाहिए ताकि कोविड आपकी हत्या कर दे, वो है कि आप डरे. If you fear, COVID can work in you. अगर आप डरोगे तो कोविड निश्चित तौर पर आप में कार्य करेगा. I was listening to the testimony of somebody who died in COVID and I was told that person was so afraid of COVID. And when COVID came, he fastly he deteriorated and he went away. और मैंने एक व्यक्ति के गवाही सुनी जो कोविड के द्वारा वो मर चुके थे. उनके बारे में लोगों ने इस प्रकार कहा कि कोविड के विषय वो इतने भयभीत हो चुके थे कि जैसे ही कोविड आया उनकी मृत्यु हो गई.
Let us not fear COVID, let us fear God. हम कोविड से भयभीत ना हो बल्कि परमेश्वर का भय माने. Fear should not be inside of us. We don't listen to anyone. See, for example, personally, I have 100 messages on COVID every day in my inbox. उदाहरण के तौर पर, व्यक्तिगत तौर पर, मेरे मोबाइल पर रोज 100 से अधिक मैसेजेस कोविड के विषय आता है. But if it is a COVID message, I don't open. लेकिन अगर कोविड से संबंधित कोई मैसेज है तो मैं उसे नहीं खोलता. Because I don't want to know anything about COVID. क्योंकि मुझे उसके बारे में कोई जानकारी नहीं चाहिए. Not today. आज नहीं. From March of 2020, I have not studied about COVID. I have not read about COVID. I have nothing to do about COVID. और ये आज नहीं मैंने किया है, बल्कि ये शुरुआती दिनों से, पिछले साल मार्च से ही मैं COVID के विषय, मुझे कोई जानकारी चाहिए भी नहीं, मैं उसके बारे में पढ़ता नहीं. I don't know anything about COVID. मैं नहीं जानता उसके विषय कुछ. You should always understand, no evil shall befall. आपको ये समझना है कि कोई विपत्ति आप पर नहीं आएगी. Yes. Because early one day when I was praying. I was not praying about COVID, but God told me one thing, you know. The greatest vaccination against COVID is your immunity. और एक दिन परमेश्वर ने मुझसे ये बात कही कि सबसे बड़ी वैक्सीनेशन कोविड के प्रति विरोध करने के लिए वो आपकी इम्यूनिटी है. So our immunity is the greatest vaccination against COVID. और हमारी जो इम्यूनिटी है वही कोविड के प्रति लड़ने के लिए सबसे बड़ी वैक्सीन है. Now, कल कोविड की बाप आएगा, but still our my immunity is enough to kick that virus out of my system. लेकिन मेरी जो इम्यूनिटी है वो हर एक वायरस को मेरे सिस्टम से बाहर निकाल फेंकेगी. Bless your human body, bless your bodies. अपने शरीरों को आप आशीषित करें. It's such a machinery which God has given it to you. ये ऐसी एक मशीन है जो परमेश्वर ने आपको दी है. Eat well. अच्छे से खाइए. Sleep well. अच्छे से सोइए. Work well. अच्छे से काम करिए. Three principles of health. अपने सेहत के लिए ये तीन सिद्धांत याद रखना. Work well. अच्छे से काम करना. So that you will eat well. ताकि आप अच्छे से खाएं. And sleep well. और अच्छे से नींद सोना. Write it down. ये लिख कर रखे. Work well. अच्छे से काम करना. Then you will eat well. फिर आप अच्छे से खाएंगे. Then you will sleep well. फिर अच्छे से आप सोएंगे. Nothing will happen to you. आपको कुछ भी नहीं होगा. May you live long. आप लंबी उम्र जिए. It's not my blessing. It's the blessing of Psalm 91. ये कोई मेरी आशीष नहीं है, भजन संहिता में ये आशीष दी है. 91 में दी गई. With long life, I will satisfy him and show him my salvation. लंबी उम्र के साथ उसे मैं तृप्त करूंगा और उसे अपना उद्धार दिखाऊंगा. If you are listening to me, I want to say God wishes you long life. और अगर आप मेरी बातों को सुन रहे हैं तो आप जान ले कि परमेश्वर आपके लिए लंबी आयु चाहता है. Don't shorten your life. अपनी आयु को कम ना कर दे.